बसमल्निमदिल्लबिलमीन वसलासला सदिन मुरसलिन वाल आलि वजमाइी करमा दुदा कर वसल आल महमद्दिन का फ़लॉँ दिक्रीवाफिल अम्माबाद फ़ौज बिल्लामिन शैतन बसमल्हन इन्ना नहन जन जिक्र वना लहू ल हाफ़ोन क़ुरान करीम की हिफाज़त का एक ज़रिया मकतब भी है मकतब में आने वाले जो बच्चे हैं उसके जहन तक पहुँचने के नफ्सात के माहिरीन ने चार उसूल बयान फरमाए हैं जो आपके बोर्ड के ऊपर स्क्रीन के ऊपर लिखे हुए हैं आप उसको नोट फरमा लें पहला उसूल ख़ुद अमल करें ख़ुद अमल करके बता पहला उसूल ख़ुद अमल करके बताएँ यानी उस्ताद बोर्ड का इस्तेमाल करके बयान को समझाने के लिए ख़ुद काम करें पहले बोर्ड का इस्तेमाल करके ख़ुद काम करें दूसरा नंबर बच्चों को अमल में शरीक करें बच्चों को अमल में शरीक करें तीसरा काम और तीसरा अम्र जो है बच्चों के काम पर निगाह रखें फ़ौरन कोई भी गलती न बतावे बल्कि बच्चों के काम पर निगाह रखें और काम कर लेने दें गलती हो जावे तो सही काम की रहनुमाई फरमाएं फ़ौरन टोक न दें कि बच्चा आगे काम करने से रुक जावे। और चौथा उसूल ये बयान किया जाता है कि खुद अमल करने दें बच्चों को खुद अमल करने दें ये चार काम हो गए पहला काम पहला उसूल असूल माहिने नफ्सियात ने बताया खुद अमल करें दूसरा काम बच्चों को अमल में शरीक करें तीसरा काम बच्चों के काम पर निगाह रखें चौथा उसूल और चौथा काम खुद अमल करने दें बच्चों को खुद अमल करने दें ये चार असूल नफ्सियात के माहन बयान फरमाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह इन चारों उसूल पर हमारे नूरानी मकातिब के केजा काम करते हुए आए हैं सुनांचे मैं हमारे नूरानी मकातिब के केजा को बतलाता रहता हूँ कि आप वक्त को तकसीम करें एक वक्त एक हिस्सा वक्त का समझाने के लिए दूसरा हिस्सा बच्चों के इस्तेमाल और वसूलियाबी के लिए तीसरा हिस्सा बच्चों को मश में लगाने के लिए और चौथा हिस्सा महफूजात के लिए कलेम दुआएं, वज़ाइफ़ नमाज वग़ैरह सिखाने के लिए इस तरह वक्त के चार हिस्से बनावे। चुनानचे पहले हिस्से में जो पंद्रह और बीस मिनट का वक्त होता है उस पंद्रह मिनट में बीस मिनट में बच्चों को बयान की समझ पैदा करना है बयान को समझाना है हर बयान को समझावें मसलन हरक़ के बयान में हमारे नूरानी मकातिब के इस बयान समझाने के लिए पांच उमूर पर मेहनत करते हैं हर बयान के लिए कुछ अमूर तय किए हुए हैं उस उमूर पर मेहनत करने से बयान की समझ पैदा होती है तो हरकात के बयान में सबसे पहला काम हरकात की शनाख्त और पहचान कराना है उसमें मसलन मैं बतला रहा हूँ कि हम समझावें पहले उस्ताद बोर्ड का इस्तेमाल करके ये समझावें कि ये बा की ऊपर ज़बर की हरकत है मसलन एक नक्शा बना दें पहले और फिर लिखे हैं कि ये बा है बा पर यह ज़बर की हरकत है फिर बा के नीचे ज़ेर की हरकत है फिर बा के ऊपर पेश की हरकत है बच्चों को बुलवा में तौर पर बा पर ज़बर की हरकत बा के नीचे जेर की हरकत बा के ऊपर पेश की हरकत तो हरकत की शनाख्त करवानी है ऐसे चंद हरूफ लिख कर मसलन नाम मीम, वाव नून जीम कोई भी हरफ चंद हरूफ लिख कर बोर्ड के ऊपर ज़बर जेर पेश की हरकत की शनाख्त करवानी है ये पहला काम उस्ताद का है तो उस्ताद दस हरू पर मसलन ये लिख कर शनाख करवाएगा कि ये ज़बर की हरकत हैं ये ज़ेर की हरकत हैं ये पेश की हरकत हैं चंद हुरू पर लिखकर इस तरीके से हरकत की शनात करवाएँ मिसाल ये है बाकी हाफिज़ अलताब साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह ये सारी बातें आपको समझा दी है हरकत की मिसालों में हरकत के बयान में सारी बातें आप देख चुके हो वीडियोस के अंदर लेकिन ये मैं मिसाल के तौर पर बतला रहा हूँ पहला काम तो ये समझाना है बोर्ड पर पंद्रह मिनट अब बच्चों को इस्तेमाल करना है बच्चों की वसूलियाबी करनी है यानी पहला काम हमने खुद करके दिखाया पहला उसूल बच्चों के जहन तक पहुँचने का था खुद करके बतावें तो उस्ताद ने बोर्ड का इस्तेमाल करके ख़ुद करके बताया दूसरा काम बच्चों को अमल में शरीक करना जिसको हम वसूलियाबी कहते हैं इस्तेमाल कहते हैं तीन किस्म के बच्चे होंगे जहीन मुतवसित और अदना तो ज़हन बच्चों को पहले इस्तेमाल करें फिर दूसरे दिन मुतवसित को इस्तेमाल करें फिर उसके बाद अदना को इस्तेमाल करें मसलन ज़हन बच्चों को बोर्ड के ऊपर बुलावें और कहें लाम लिखो उसको ज़बर की हरकत दो जेर की हरकत दो पेश की हरकत दो दो चार मिनट इस तरीके से हरू पर हरकत लगवा कर ये मालूम करें कि बच्चे को हरकत की शनाख्त हो गई है या नहीं हुई है हर बच्चे को तीस बच्चे मसलन हैं दस जहीन हैं दस मुतवस हैं दस अदना हैं तीस बच्चे की क्लास हैं तो हम हर बच्चे को इस तरह इस्तेमाल करके मालूम करें कि बच्चों ने समझा है या नहीं समझा है तो बच्चों को अमल में शरीक करना हो गया वसूलिया भी और इस्तेमाल जो हमारे यहाँ होता है फिर उस्ताद निगाह रखें बच्चा काम कर रहा है तो उस्ताद उसके ऊपर निगाह रखेगा और गलती होगी तो हसन अंदाज से उसकी असलाह करेगा फ़ौरन नहीं टोकेगा उसको काम कर लेने दे बाद में उसकी असलाह करें मसलन हमने कहा कि लाम लिखो उसको ज़ेर की हरकत दो और उसने उस पर ज़बर लगा दिया तो हम कहेंगे बेटा ये लाम पर क्या लगाया है उसको पूछेंगे फौरन टोकेंगे नहीं कि तूने गलत कर दिया है तुझे लिखना नहीं आता है इस तरह के कलेमात इस्तेमाल न करें उसने अंदाज से उसकी इस्लाह करेंगे ये निगाह रखना हुआ तीसरा उसूल हुआ और चौथा उसूल के बच्चों को ख़ुद काम करने दे तो उसकी मिसाल हमारे यहाँ मश में लगाना है तीन काम हम बतलाते हैं समझाना बच्चों को बोर्ड पर इस्तेमाल करना और वसूलिया भी करना और मश में लगाना तो मश में कैसे लगाएंगे मिसाल के तौर पर हम दस शुरू बोर्ड की पर लिखेंगे लाम मीम नून जीम दाल लाल रॉ ज़ा तो जा। ये चंद हरूफ़ हमने बोर्ड पर लिख दिए कई मतफ़ बिना तरतीब के अब हम बच्चों को कहेंगे कि अपनी स्लेट लो माशा सब ने स्लेट ले लिया ये हरूफ लिखो और सब पर ज़बर की हरकत लगाओ बच्चे ज़बर की हरकत लगाएंगे ये हो जावे तो हम कहेंगे कि अब दूसरी लकीर में फिर ये हरूफ लिखो अब दूसरी लकीर में ये लिखेंगे और कहेंगे उसको ज़ेर की हरकत से मुजन करो यानी ज़ेर की हरकत लगाओ फिर तीसरी लकीर लिखो इन्हीं इन्हींफ को और उस पर पेश की हरकत लगाओ तो खुद बच्चे काम करेंगे अमल करेंगे इस तरीके से मश में लगाना हुआ तो हमारे नूरानी मकातब में तीन अहम काम हम बतलाते हैं एक तो बच्चों को समझाना एक है, बच्चों को इस्तेमाल करना और ओसलियाबी करना तीसरा काम है उसको मश में लगाना यानि एक वक्त मश में लगावें तो ये तीन अवकात हैं और चौथा वक्त महफूजात के लिए हमने रिज़र्व किया है महफूजात के लिए रखा है उसमें महफूजात सिखाए जावे, तो बहरहाल ये वक्त की चार किस्में हैं और तकसीम हैं और इस तकसीम में इस तरीके से काम करेंगे तो बच्चों का वक्त अब पूरा का पूरा मुफीद बनेगा और पूरा वक्त उसका इस्तेमाल होगा तो हमारे नूरानी मकादब के साथियों से गुज़ारिश हैं कि इस बातों पर अमल करते हुए सबक को पढ़ाएँ इन जहन तक रसाई होगी और बच्चे बयान को समझेंगे फिर बयान की मश उनके लिए आसान हो जाएगी واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين